સમગ્ર મામલો આપણે વિગતે વાત કરી વૈષ્ણવજન તો તેને કહીએ જે પીડ પરાઈ જાના રે નમસ્કાર હું આપની સાથે પ્રિયા નાયક આપનું નવજીવન ન્યુઝ માં સ્વાગત છે સુરત ના ઝોન એક ના ડીસીપી ની એલસીબી સ્ક્વોડ અને સરથાણા પોલીસ સંયુક્ત રીતે બાતમી મળી હતી કે ઉત્તરાયણ પોલીસ મથક હદમાં આવેલા

પોચી અને દરોડો પાડ્યા હતા ત્યારે પોલીસે સ્થળ પર ત્રણ ચેન દાગીના બનાવવાનું મશીન અને હોલમાર્કનો સિક્કો સામગ્રી જપ્ત કરી છે ત્યારે ટોળકીનો મુખ્ય સૂત્રધાર વિવેક પ્રવીણ વાઘેલા હતો તે પહેલા ઉનામા જ્વેલર્સનો ધંધો કરતો હતો બાદમાં તે સુરત આવી ગયો હતો અને ઓનલાઈન વેચાણ પણ શરૂ કર્યું હતું પરંતુ તેમાં સફળતા ન મળતા નકલી ચેન બનાવવાનું શરૂ કર્યું હતું ત્યારે નકલી ધાતુની ચેન બનાવવા તેની ચેન ના હૂકમાં

उस केस में ऐसा था कि डुप्लीकेट चेन बेच के और असली चेन खरीदने की फरियाद दाखिल हुई थी इसके लिए ज्वेलर्स एसोसिएशन ने एक फरियाद किया था हमसे मिलके कि सूरत में अपने सूरत में ऐसे काफ़ी केसेस हो रहे हैं जिसमें जो सोनी हैं जो ज्वेलर्स हैं उनके पास डुप्लीकेट चेन लेके जाते हैं जो खरीदने वाले हैं और उसको बेच के और ओरिजिनल चेन लेके आ जाते हैं मेहरबान सी सर और सेक्टर वन सर की सूचना से हमने इसमें एक डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन लॉन्च किया इसमें पीआई शीतल शाह पीआई आई एच बी पटेल पीएसआई एस आई लिंबोला और एलसीबी की इंटायर जोन वन की टीम ने एक डिटेल इन्वेस्टिगेशन किया इस पूरे गुना का जो एमओ था वो ऐसा है कि आरोपी डुप्लीकेट चेन पे बीआईएस की जो हॉलमार्क है बाईस कैरेट गोल्ड का नौ का जो लोगो है वो लोगो लेजर से इम्प्रिंट करके उस पर बेचते थे ताकि दुकानदारों को ये पता न चल पाए कि ये फेक ज्वेलरी है कि ओरिजिनल ज्वेलरी है और वो इसमें धोखा खा जाते थे इसमें टोटल हमने बारह आरोपी अभी तक गिरफ्तार किए हैं आरोपी जो चेन बनाते हैं उनका नाम है विवेक वाघेला हरेश भाई रवारी अनिल भाई मकवाणा राहुल भाई खम्बालिया रसिक भाई खम्बालिया राहुल भाई मोरे गणेश पवार और जो ग्राहक बन के चेन दुकानदार में बेचने जाते थे उनका नाम है विमल भाई लांगड़िया रघु भाई खम्बालिया हरेश भाई चौहान मनीष भाई चौहान और सुरेश भाई लूणी जब हमने इसमें क्रॉस रेड किया डिफरेंट जोनस में सूरत के अलग अलग पुलिस स्टेशन के विस्तार में हमने इसमें रेड किया रेड ऑर्गेनाइज किया तो हमें इसमें चेन बनाने की दो मशीन मिली जिसमें वो चेन बनाते थे और लेजर मार्किंग मशीन मिली जिससे ये बी का फेक लोगो दो नौ सौ सोलह का लोगो होता है वो इम्प्रिंट करते थे और टोटल डुप्लीकेट चेन हमें इनसे तीन बरामद हुई लेकिन इसमें हैरानी की बात यह है कि पहले भी ये चेन ऐसा बहुत सारा बेच चुके हैं तो उसको हम बैक ट्रैक करा रहे हैं कि कहाँ कहाँ उन्होंने चेन बेचा या फिर गोल्ड लोन में उस चेन को जमा किया वो भी हम रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें हम पूरे नेटवर्क को ब्रेक करने की कोशिश करेंगे ये पिछले दो साल से ये कर रहे थे और इस, इन्होंने दस जैसे चेन अभी तक ऑलरेडी बेच चुके हैं और अभी इनके पास तीन चार चेन अभी हमें हमारे पास बरामद हुए जो कि ये बेचने वाले थे और ये सिर्फ सूरत में नहीं सूरत में अलग अलग शॉप्स में जाके बेचते थे और इंटायर गुजरात में ये अलग अलग शहरों में जाके उन दुकानदारों को के साथ चीटिंग करते थे इसमें जो स्टैंडर्ड जो मशीन आती है जो जिससे गोल्ड की का टेस्टिंग होता है जब तक वो वेरीफाई नहीं कर ले तब तक आप भरोसा ना करें कि कोई आ, आ, कोई किसी पर्टिकुलर सेक्शन में लोगो लगाने से अगर आ, उसको ये नहीं माना जा सकता कि वो प्योर है हंड्रेड परसेंट जब तक वो पूरी चेन का जो प्योरिटी टेस्टिंग वो जो मीटर होता है वो प्योरिटी टेस्टिंग मीटर से हम पता कर सकते हैं कि उसमें बाईस कैरेट है कि अठारह कैरेट गोल्ड है किस तरह से इसमें ये बेसिकली चेन को डुप्लीकेट भी चेन को भी कम कैरेट का सोना बनाते थे और चेन का जो लास्ट वाला जो पार्ट है जिसमें हुक हुक लगा होता है है जिसे हुक जो बनता वहां पे जो लोगो इम्प्रिंट करते थे ये लेजर मशीन के थ्रू 22 कैरेट 916 का जो स्टैंडर्ड लोगो है वो इम्प्रिंट करते थे तो ये चेन तो डुप्लीकेट होती थी लेकिन जो उसका हुक होता था हुक पे ओरिजिनल गोल्ड होता था और उस पे फेक लोगो लगा के ये बेचते थे दुकानदारों को ताकि दुकानदारों को पता ना चल पाए कि ये फेक है कि ओरिजिनल है ये मोर देन दस चेन तो ये बेच चुके और अभी इसके पास से तीन चेन रिकवर हुआ है तो माना जा सकता है कि मोर देन हंड्रेड ग्राम गोल्ड को बेच चुके दस चेन के हिसाब से अगर मान के चले तो करीबन बीस तोला के हिसाब से डुप्लीकेट गोल्ड मार्केट में घूम रहा होगा ऐसा जो कि ओरिजिनल बोल के बेचा गया होगा आरोपी तो गया गया। इसमें ये मुख्य आरोपी जो हरी भाई है वो मुख्य आरोपी है और इसमें, इसमें विवेक विवेक सोनी है इसमें मुख्य आरोपी और इसमें ऐसा इसमें, इसमें इन्होंने प्लान किया है कि किसी पर्टिकुलर जगह पे नहीं बेचते ये ये अलग अलग ધી રીજીయన్స్ મે સુરત મે જેસે કી મૈદરપુરા મે ઇનહોને લોગો લગવાયા સુરત માં અત્યાર સુધી માં ત્રણ જેટલા જ્વેલર્સ ને ચાર જેટલી ચેન વેચવામાં આવી હતી ત્યારે છેલ્લો બે વર્ષથી સોનાના નકલી દાગીના બનાવવાનું કામ કરતો હતો ત્યારે વરાછા કાપોદરા સરતાણા સહિતના વિસ્તારમાં આવેલા જ્વેલર્સ ને ટાર્ગેટ કરતા આ સાથે જ ગોલ્ડની ફાઇનાન્સ કંપનીઓમાં પણ તેઓ નકલી સોનાના દાગીના મૂકીને તેમની સાથે પણ ફ્રોડ કરવામાં આવ્યું હોવાની શક્યતાઓ વ્યક્ત કરવામાં આવે છે ત્યારે આપનું આ ઘટના અંગે શું કહેવું છે મંતવ્યો જરૂરથી જણાવજો અને આવા વધુ સમાચાર માટે જોડાયેલા રહો નવજીવન ન્યૂઝ સાથે